भी आपने सोचा है कि जब हम उंगली को खींचते हैं तो ये सेटिस्फाइंग साउंड आता क्यों है और ये होता क्यों है? तो देखो, हमारे उंगलियों के बीच में एक फ्लूइड होता है, सॉरी जॉइंट के बीच में एक फ्लूइड होता है जिसका नाम होता है साइनोवियल फ्लूइड। लेकिन जब हम इसको खींचते हैं तो इधर एक बबल बन जाता है और वो बबल जैसे ही फटता है उससे आवाज़ निकलता है। और कुछ महाज्ञानी कमेंट में जाके ये बोलेंगे कि भाई इसको ज़्यादा करने से हार्मफुल है। तो नहीं भाई, ये तो हार्मफुल नहीं है, लेकिन अगर हम रोज करें तो हार्मफुल है। इसलिए दिन में 1 या 2 बार करो, ज़्यादा मत करो। और हाँ, कमेंट में जाके बताना आप क्या सोचते थे और लाइक एंड सब्सक्राइब।